अब हम जो है वो CFRC की स्किल करने लगे हैं। ब्लड प्रेशर कैसे चेक करते हैं। सबसे पहले आपने अपने हाथों को वॉश करना है, यहाँ सैनिटाइज करना है और ये एग्जामिनर को कहना भी है। और फिर आपने जो है इन्फॉर्म कंसर्न लेना है कि अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर ज़ुबैर है, आपका क्या नाम है। मुनीबुर रहमान। और साथ में आपने कहना है कि मैं आपके ब्लड प्रेशर चेक करना चाहता हूँ और ताकि बीमारी की तशखीस हो सके। दौरान मायना अगर आप किसी किस्म की तकलीफ हो तो आप मुझे रोक सकते हैं। फिर आपने हिस्ट्री ऑफ मेडिसिन भी लेनी है कि आप कोई खून पतला करने वाली दवाइयाँ तो नहीं ले रहे या एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग्स ब्लड प्रेशर को कम करने वाली। और फिर आपने जो है अपना उनको कहना है कि ये आप अपना बाजू ऊपर कर लें। हमने जो है वो पेशेंट को राइट साइड से अप्रोच करना है और जो ये कफ है हमने इसको यहाँ पे ऐसे लगाना है एक्सपोज करवा के और इसको अच्छे तरीके से टाइटली यहाँ पे बांध देना है। और ब्लड प्रेशर चेक करने के हमारे पास दो मेथड हैं, पाल्पेटरी और ऑस्कल्टेटरी। ज़्यादा ऑस्कल्टेटरी आता है और ऑस्कल्टेटरी जब आता है तो आपने पाल्पेटरी भी करना होता है पहले, फिर ऑस्कल्टेटरी। क्योंकि पाल्पेटरी में सिस्टोलिक प्रेशर मेजर करते हैं और पाल्पेटरी में सिस्टोलिक एंड डायस्टोलिक। क्योंकि आपको सिस्टोलिक पता होगा तो आप जो ये वाली मीटर की रीडिंग है, अगर फॉर एग्जांपल हमारे पास पाल्पेटरी करके इनका 120 आ गया तो हम 30 mmHg और लेके जाएंगे, फिर डिफ्लेट करके सिस्टोलिक और डायस्टोलिक हम ऑस्कल्टेटरी में मेजर कर देंगे। अब जो है हम इसको यहाँ से ये नोब होती है इस तरह डिफ्लेट होती है, अब हम इन्फ्लेट करेंगे इसको और यहाँ पे अपने 3 उंगलियाँ रख के इनकी रेडियल पल्स को फील करेंगे और बहुत अच्छी फील हो रही है यहाँ पे ऐसे। और फिर यहाँ पे ऐसे ऐसे स्टार्ट कर देंगे। यहाँ पे आप ये हम पाल्पेटरी मेथड कर रहे हैं, यहाँ पे आप लेके जा सकते हैं 180 तक हम ले गए थे और आहिस्ता जा वहाँ तक लेके जाना जब तक रेडियल पल्स हमें फील। तो 180 में मुझे इनकी रेडियल पल्स फील नहीं हो रही, आहिस्ता आहिस्ता मैं डिफ्लेट करूँगा और 120 पे तकरीबन मुझे बिल्कुल 120 पे एग्जैक्ट फील हुई है। ये पाल्पेटरी मेथड हो गया हमारा। अब जो है हम ऑस्कल्टेटरी करने लगे हैं, उसमें मैं अपनी स्टेथोस्कोप लगाऊंगा। स्टेथोस्कोप आपने जो है वो ये ऐसे इस तरह लेटरल व्यू में दिखा दें कि ये बाहर को चीज़ निकली होती है, इसको आपने अपने इस तरह सामने रखना है जो बाहर वाली निकली और फिर ऐसे पहन कर आपने फिर इनकी ब्रेकियल टैप करके चेक भी कर लेना है। आपने फिर इनकी जो ब्रेकियल आर्टरी को ये दिखाने है, आपने ब्रेकियल आर्टरी को फील करना है जो कि क्यूबिटल फोसा पे होती है। और फिर 120 आया था, अब मैं 150 तक लेके जाऊंगा, फिर डिफ्लेट करके इनका सिस्टोलिक और डायस्टोलिक प्रेशर। अभी हमारे पास सिर्फ सिस्टोलिक आया है तो सिस्टोलिक और डायस्टोलिक दोनों मेजर कर लूंगा। दोबारा से टाइट करूंगा, फिर स्टार्ट। अब आहिस्ता आहिस्ता डिफ्लेट 120 पे ही मुझे दोबारा से फील हुई और जो डायस्टोलिक है मुझे वो 75 तक फील हुई थी। तो ये आपने ऐसे ऑस्कल्टेटरी मेथड भी फाइंड करके आपने कहना कि मेरे सब्जेक्ट का क्योंकि पेशेंट नहीं होगा आपके पास सब्जेक्ट है, मेरे सब्जेक्ट का जो ब्लड प्रेशर है वो अबाउट समथिंग 120/75 mmHg है, जो कि नॉर्मल ही रेंज में आता है। और ऑस्कल्टेटरी मेथड से आपका सिस्टोलिक और डायस्टोलिक प्रेशर भी फाइंड हो रहा है। और इसके बाद आपने ये कफ को भी उतारना है, पेशेंट का थैंक यू करना है और उनको ये खुद आपने करना है और फिर थैंक यू करके आपने एग्जामिनर को अपनी फाइंडिंग्स बताते हैं। थैंक यू सो मच।